अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूँ, तो इसलिए वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। उससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहेगी और आप उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा हासिल करते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक लाजमन देखें। आखिर तक देखने से आपको हर फॉल्ट और हर चीज़ की मालूमात पड़ जाएगी, किस तरीके से ये फिटिंग होती है और किस तरीके से ये काम करती है। तो ये मैं आज बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूँ, तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। तो आज इसमें ये टाइमर का मसला आया है। चेक करेंगे टाइमर के मसले को। तो ये 5 ट्रांजिस्टर जो हैं ये टाइमर के होते हैं। 1 2 3 4 5 ये टाइमर के होते हैं। इनमें से अगर कोई भी ख़राब हो जाए तो टाइमर काम नहीं करेगा। और इसके अलावा ये चैनल डायोड है, ये ख़राब हो जाए भी काम नहीं करेगा, ये ख़राब हो जाए भी काम नहीं करेगा। तो अभी चेक करते हैं इसका मसला। असल में इस पर वोल्ट आ रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा है। इसमें इस रिस्टनों में कोई ख़राब हो जाता है, लेकिन फ़िलहाल तो ये ख़राब नहीं है। अगर ये ख़राब हो जाता है तो ये टाइम बहुत ज़्यादा लेता है, तो इसीलिए मैं इसमें एक रिस्टन लगा दूंगा, ये इसका टाइम कम हो जाएगा। उसके लिए 470 की रिस्टन निकालूंगा। ये आप किसी भी सर्किट से निकाल सकते हैं, जैसा कि ये देख रहे हैं 470 की रिस्टन। तो इस तरीके से किसी भी सर्किट से आप निकाल सकते हैं। ये रिस्टन आपको 15 सेकंड का टाइम देगी। इसको कहाँ पर लगाना है, एक तो ये जो रिले लगा हुआ है, इसको वोल्ट जो ट्रांजिस्टरों से वोल्ट मिलते हैं यहाँ पर लगाना है। एक ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इसका गर्म पॉइंट जो होता है वहीं से लगाना है। अभी मैंने लगा दिया। अब इसकी टाइमिंग चेक करेंगे कि कितना फ़र्क पड़ गया है इसमें। ये जैसा कि आपके सामने आ गया, एक मरतबा फिर चेक करते हैं।
तो इसमें अपना ये लिखा हुआ है 3 मिनट टाइमिंग। ये 3 मिनट डिले टाइमर लिखा हुआ है, लेकिन हमने इसको कम करके 10 से 15 सेकंड कर लिया है। अगर आप इसको 30 सेकंड करना चाहें तो एक और स्टन इकट्ठा करके लगा सकते हैं। वो भी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से लगता है। ये एक और स्टन निकाल रहा हूँ मैं। तो आपको ऐसा करना है कि इसका एक साइड से निकाल लेना है। ये मैंने निकाल दिया। ये कैस चलिए ठीक। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 2 रिस्टन मैंने डायरेक्ट किए हैं। ये 2 रिस्टन मैंने सीरियस में लगाए हैं, जैसे सीरियस एक चीज़ बनती है। तो इनको स्लिप के ज़रिए पैक कर देंगे। तो दोस्तों मैंने ये लगा दिया है। अभी इसकी टाइमिंग फिर चेक करते हैं कि कितना फ़र्क आ गया है। जैसा कि पहले आपने देखा 10 सेकंड टाइम तकरीबन था इसका, अभी ये तकरीबन 20 से 30 सेकंड के दरमियान इसका टाइम हो गया है। तो इस तरीके से अगर आप ज़्यादा टाइम बढ़ाना चाहें तो इसमें रिस्टन और ज़्यादा वैल्यू की लगा सकते हैं, तो इसमें और ज़्यादा टाइम बढ़ जाएगा। क्योंकि पहले ये 3 मिनट था। 3 मिनट बहुत ज़्यादा टाइम होता है। कभी कभी कोई मिसाल के तौर पर पंखे इसमें लगे होते हैं या फ्रिज वगैरह नहीं होती पंखे वगैरह के लिए, 3 मिनट बड़ा टाइम होता है बिजली जाने आने के बाद। तो पंखों के लिए आप इसका टाइम कम कर सकते हैं, लेकिन फ्रिज के लिए आप इसका टाइम कम मत करें, क्योंकि फ्रिज में 3 से 4 मिनट का टाइम लाजमी है। बिजली बंद होने के बाद, बिजली आने के बाद 4 से 5 मिनट का वक्फा लाजमी है। तो ये सिर्फ पंखों के लिए मैंने लगाया। एकदम जब बिजली आती है तो वोल्टेज ज़्यादा होते हैं, 10-15 सेकंड के बाद वोल्टेज बराबर हो जाते हैं, तो उसके लिए ये अच्छा काम करेगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।